सामने इधर का, इस साइड तो बस भी नहीं आती यार, इस साइड मतलब रास्ता टूट गया ना, जिसकी वजह भाई उसका फुल छोटा था। नहीं भाई मैं सच बता रहा हूँ, बस में एक्चुअली कोई थी जिसको देख रहे, कोई थी नहीं था, जो मुझे जिसको पता है उसको पता है भाई। हाँ भाई की गर्लफ्रेंड है भाई, भाई की गर्लफ्रेंड। मिठो लगे हंसते तो प्यारो लगे, बोले तो मिठो लगे हंसते तो प्यारो लगे, बिछोड़ो सोवे मारे आंगने, बिछोड़ो सोवे मारे आंगने। So hello, good morning guys and welcome back to another vlogs. Myself Rahul and you are watching Johor Hall Vlogs. So boys, ब्लॉग की शुरुआत होती है मॉर्निंग में। मॉर्निंग क्या मतलब ये 10-11 बज रहे हैं। मैं मतलब लेट उठा सोकर, बाकी मैंने देखा भाई सब नहा रहा है बाहर। स्विमिंग पूल एक छोटा सा स्विमिंग पूल है हमारे घर के बाहर बनाया हुआ, तो हम लोग अभी जा रहे हैं वहाँ पर नहाने के लिए। एंड यार काफ़ी ज़ोर से गर्मी लग रहा है, तो ठंडा ठंडा पानी में नहाते हैं। एंड दिखा दूँ आप सबको यार, वो सब नहा रहा है तो चेक कराता हूँ आप सबको बॉयस। सो बॉयस अभी हम लोग जा रहे हैं नहाने के लिए। भाई चल नहाने चल, आजा आजा सौरभ, ये सौरभ भाई चल आजा जल्दी आ। एंड ये देख सकते हो भाई कैसे नहा रहा सब नंगा फुंगा। अबे बाहर आओ, ये अंदर चला गया भाई। चल भाई राम छलांग मार छलांग मार भाई। हाँ हाँ छलांग मार, डूंगा नहीं है, चल छलांग मार चल। यस बॉयस भाई देख सकते हो अभी कैसे नहा रहा सब। मैं भी अभी नहाऊंगा गाइस। चल भाई चल चल चल, पानी ठंडा है काफी, चिल्ड ठंडा ठंडा कूल चल। तो यार अभी तो नहा रहा है, मैं अभी इसमें छलांग मारूंगा, उसके बाद से आपको भी चेक कराता हूँ बॉयस। 1 hour later. पहले हम लोग नहा के निकल गए एंड अभी मैं कपड़ा वगैरह चेंज करता हूँ, बाकी थोड़ा आवाज भी चेंज हो गया। कपड़ा चेंज करता हूँ, चल के घूमने बॉयस, वहीं पर मिलते हैं फिर आपसे बॉयस। सो बॉयस फाइनली मैं मोटो ब्लॉग सेटअप पर बैठ चुका हूँ, हेलमेट के मतलब पूरा मोटो ब्लॉग सेटअप के साथ। एंड यार आवाज़ आप सबको काफ़ी मस्त आवाज़ आ रहा होगा, बिकॉज यार पता क्या हुआ, इसमें क्या मतलब जो वो है ना, मतलब साइलेंसर है, साइलेंसर जो बोलते मतलब उसको हम लोगों ने खोल दिया पूरा। बट आपको ये लग रहा होगा कि मतलब एग्जॉस्ट वगैरह, बट नहीं एग्जॉस्ट है ही नहीं भाई, इसमें स्टॉक साउंड है पूरा स्टॉक। देख सकते हो भाई, सुन सकते हो आवाज़, क्या मस्त आवाज़ है भाई, मतलब तबाही आवाज़ कर रहा भाई, पूरा स्टॉक, मज़ा आ रहा है, मतलब चलाने में फील आ रहा है। एंड यार लोगों का रिएक्शन जो मिल रहा है ना भाई साहब, आए हाय। अभी बस जा रहा था मतलब थोड़े देर पहले, मैं उस टाइम कैमरा बंद था मेरा, उस टाइम भाई क्या ही रिएक्शन आ रहा था, बस मस्त सा रिएक्शन आ रहा था, क्या बताऊँ, मज़ा ही आ गया गाइस। बाकी यार अभी हम लोग जा रहे हैं छोटा सा पार्टी करने के लिए। एक्चुअली जब मैं घर से आया तो दोस्त लोग बोलने लगे भाई चलते हैं कहीं घूमने के लिए यार। मैंने बोला भाई ठीक भाई चलते हैं। तो बस अभी निकल चुके हैं काफ़ी मस्त से मतलब लोकेशन पर, काफ़ी मस्त लोकेशन वहाँ पर। एक्चुअली मैंने पहले दिखाया था शायद, आप सबको याद होगा तो फिर से आज वहीं पर हम उसी लोकेशन पर जा रहे हैं। बाकी बारिश हुआ ना आज का वेदर भी काफ़ी मस्त होगा, आज ज़्यादा धूप भी नहीं है, बट टाइम भी देख सकते हो, अभी टाइम भी 2 बज रहे बस। तो चलते हैं यार थोड़ा सा खींचते हुए। तो बॉयस हमें यहाँ पर सामान लेना था, कुछ नमकीन वगैरह, हमको नमकीन वगैरह हम लोगों ने ले लिया है। बाकी अभी हम लोग चलते हैं फटाफट। बाकी देख सकते हो अंकल सब कैसे देख रहे हैं भाई, रिएक्शन देख रहे हो, रिएक्शन काफ़ी मस्त रिएक्शन है भाई। हाय हाय भाई, मतलब पहले से ज़्यादा मज़ा आ रहा, पहले तो मज़ा आता था, बट पहले सब ज़्यादा और ज़्यादा मतलब मज़ा आ रहा, पता क्यों? क्योंकि आवाज़, इसका आवाज़ इतना लाउड हो चुका ना भाई, हाय हाय क्या मज़ा आ रहा भाई। एंड यार मैं आपको एक बात और बताऊँ ना, जब हम लोग पहाड़ मतलब जाते ऊपर साइड की तरफ, ऊपर साइड के भाई पूरा मतलब पहाड़ घुस जाता भाई, मतलब 2 किलोमीटर पहले से आवाज़ आती है। तो आपको पता है पहाड़ में कैसे होते हैं, सड़क एक ऊपर एक नीचे, तो उसकी वजह से और भी ज़्यादा मतलब खतरनाक आवाज़ आती है। एंड ऊपर तक सुनाई देता है। कल हम मतलब एंड मोटो ब्लॉग आप सबको कैसा लगता है प्लीज़ सजेस्ट करना। हाय हाय भाई, अब देखो भाई, अब आए ना मस्ती रोड पर, मस्ती रोड नहीं मतलब ऑफ रोड, थोड़ा सा ऑफ रोड भी है। एंड व्यू देख सकते हो भाई सामने, काफ़ी खतरनाक व्यू है बॉयस। हौले से धीमे से मुझको बाहों में भर लो ना। देख सकते हो रोड, देख सकते हो भाई सामने इधर का, इस साइड तो बस भी नहीं आती यार, इस साइड मतलब रास्ता टूट गया ना,
जिसकी वजह से बस भी नहीं आती है। ये देख सकते हो भाई, इधर सामने व्यू देख सकते हो बॉयज, देख रहे अब तेरे बिना यहाँ मेरी सांसें जैसे बिना निंदिया की रातें। तो भाई अभी हम लोग आए एक मस्त लोकेशन पर, देख सकते हो भाई क्या प्यारा लोकेशन है भाई, एकदम मस्त लोकेशन आए है एकदम मतलब। एंड हम लोग साथ में लाए हैं समोसे एंड कोल्ड ड्रिंक मतलब माजा एंड नमकीन। बाकी यार इधर से एक बस आने वाली है, अभी हम लोग यहाँ पर बैठ के खाएंगे एंड बस का वेट करेंगे। बाकी ये लेकर आया भाई, क्यों लेकर आया? नहीं भाई मैं सच बता रहा हूँ, बस में एक्चुअली कोई थी जिसको देख रहे, कोई थी नहीं था, जो मुझे जिसको पता है उसको पता है भाई। हाँ भाई की गर्लफ्रेंड है भाई, भाई की गर्लफ्रेंड है, बेशक सिंगल है पर लोग उठाएंगे भाई। राम भाई तुम तो बोलते हम सिंगल है। बाकी यार कोई बात नहीं भाई, आखिरकार लड़कियों मान लो कि मेरी बंदी है, मान लो, अगर नहीं मानना तो बन जाओ। बाकी यार कोई बात नहीं बॉयस, आप लोग देख सकते हो कितना मस्त सा व्यू है, एकदम काफ़ी प्यारा व्यू है भाई। एंड इस बाइक के साथ आए हैं एंड यार बाइक चला के ना काफ़ी मज़ा आ रहा है भाई। मैं बता रहा था ना आप सबको, आवाज़ भाई इतना खतरनाक आवाज़ है ना भाई, उनको फुल छोटा था ना। हाय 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 भाई, बस भाई बस भाई, इसमें नो मेरी आवाज़ भी नहीं आ रही होगी। बाकी यार कोई बात नहीं, अभी हम लोग कुछ खाते पीते हैं एंड मिलते हैं फिर आपसे बॉयस। सो भाई देख सकते हो कितना खतरनाक, कितना प्यारा लोकेशन आ रहा है, मतलब मस्त व्यू आ रहा है अभी। एंड यार भाई साहब इस व्यू में मतलब दोस्तों के साथ समोसे खाने का मज़ा कुछ अलग ही होता है भाई। तो फटाफट हम लोग खाते हैं समोसे एंड आप सबको नहीं खिलाऊंगा, आप सब कभी मिलना पर्सनली फिर खिला देंगे आपको। बाकी यार अभी हम लोग समोसे वगैरह खाते हैं एंड मिलते हैं फिर आप सबसे। बाकी यार सिनेमेटिक। सो यार अभी हम लोगों ने समोसा तो खा लिया एंड अभी हमारे पास बचा बस क्या बोलते हैं उसको, नमकीन और माजा। तो उसको हम लोग अभी बाद में खाएंगे, हम लोग सोच रहे ऊपर जा खाएंगे क्योंकि अभी ऊपर जाके भी थोड़ा सा बैठेंगे, रेस्ट करेंगे। तो रेस्ट क्या मतलब वहाँ पर जाकर थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे, बैठेंगे ठंडे में, तो वहाँ पर भी कुछ खाने के लिए होना चाहिए। तो हम लोगों ने प्लान बनाया कि हम लोग उसको वहाँ पर जा खाएंगे, ऊपर जाकर मतलब खाएंगे थोड़ा सा। बाकी यहाँ चलते यार। सो बॉयज फाइनली अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। बैठो भाई बैठो। ओए क्या कर रहा भाई? इसने बंद कर दिया। अब देखो भाई आवाज़ देखो, आवाज़। ठीक है बैठ भाई सुम। ओए आराम से भाई। एक बात मैं आपसे बताता हूँ, राम का वजन इतना है ना, जब वो बैठता है ना बाइक पूरा नीचे चला जाता है। ओ ना कर वो भाई, ये लोग गलत क्या कर रहा है? अबे मत कर, अरे कमर में गुदगुदी कर रहा है भाई, ये बड़ा ख़राब लड़का है भाई, देख सकते हो। तो यार फाइनली हम लोग वहाँ से निकल चुके हैं। ओ ना कर भाई प्लीज़ ऐसे मत करो बाबू। बाबू गिर गया था। तो भाई देख सकते हो रास्ता देख सकते हो कैसा रास्ता है यहाँ पर, काफ़ी मस्त था। एंड यार मैं ना आप सबको एक बात और बताना था आप सबको। एक्चुअली क्या है कि मैं ना फेसबुक पेज क्रिएट कर रहा हूँ, मतलब एक आप लोग जाकर फॉलो कर लेना। बिकॉज पता क्या चक्कर है कि सब मैं देख रहा हूँ, सब दोस्त लोग मेरे मतलब यूट्यूब में तो डाल ही रहे हैं ब्लॉग, साथ में फेसबुक पर भी डाल रहे हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना अब हम भी मतलब फेसबुक में थोड़ा सा डालें, क्योंकि थोड़ा सा वहाँ पर भी रीच बनेगा यार। तो प्लीज़ आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन लिंक होगा, आप लोग जाके फॉलो कर लेना पेज को एंड वहाँ पर भी थोड़ा सपोर्ट दिखाना। ज़्यादा नहीं भाई तो यार थोड़ा सा कर ही सकते हो भाई। यहाँ का पानी कहाँ गया भाई? ओ शिट मैन, यहाँ का पानी कहाँ गया भाई? ओ भाई यहाँ पर देख सकते हो भाई, ये भी नीचे गिर चुका है पूरा। यहाँ पर हम लोग पहले पानी पीते थे। बाकी यार चलते हैं अब आगे पियेंगे भाई पानी, मेरे को प्यास लगा था, देख सकते हो भाई। हाँ आगे पीते है, हाँ आगे पीते हो ना, देख सकते हो भाई। जेसीबी का काम लगा हुआ है यहाँ पर, तो रोड मतलब सड़क चौड़ा कर रहे हैं ताकि बसेस वगैरह यहाँ से मतलब जा सके। बस वगैरह मतलब यहाँ पर जाती नहीं ना, बंद हो चुका है इसीलिए। बाकी यार कोई बात नहीं भाई, हम लोग चलते ऊपर। यहाँ पर वाटरफॉल है छोटा सा ना, आप सबको दिखाता हूँ। वाटरफॉल में जाकर थोड़ा सा हम पानी पियेंगे, काफ़ी मतलब ठीक ठाक पानी आता है। प्यास लगा तो भाई क्या ही बोल सकते हैं, पानी कहीं का पानी हो पी लेना चाहिए। एंड बारिश भी हो रहा है, बारिश की वजह से बहाव देख सकते हो। ओ माय गॉड बॉयज, ओ भाई साहब ये देख सकते हो भाई क्या मस्त भाई। चलो उतरो फिर। ये देख सकते हो क्या प्यारा व्यू आ रहा है भाई, एकदम मस्त व्यू आ रहा है। तो
एंड ये देख सकते हो, जय माता दी भाई साहब। भाई पानी तो काफ़ी गंदा है भाई, पानी पीने का मन था बट पिएंगे कैसे, देख सकते हो। बाकी यार यहाँ पर मैं फ़ोटो वगैरह क्लिक करवाता हूँ थोड़ा सा थंबनेल के लिए, तो मिलता फिर आप सबसे बॉयस। नाउ एज यू कैन सी भाई साहब एक मिनी वाटरफॉल, हिडन वाटरफॉल भी बोल सकते हो भाई, काफ़ी प्यारा लग रहा है, काफ़ी मस्त लग रहा है। तो एंड यार मैं हेलमेट में पूरा पसीना मतलब पसीना हो रखा था भाई। कोई बात नहीं यार, हम लोग यहाँ पर बैठते हैं एंड यहाँ पर आकर मतलब भाई थोड़ा सुकून मिलता है। सुकून क्यों, यहाँ पर बैठे हुए थे एंड पानी का बहाव काफ़ी तेज़ है यार। आई डोंट नो आपकी आ रही नहीं आप सबको। बाकी भाई देख सकते हो एंड हम लोग यहाँ पर नमकीन वगैरह खा रहे थे। बाकी हम लोगों ने ये थोड़ा सा बचा हुआ है, ये लोग खा नहीं रहा, सब पता नहीं क्यों नहीं खा रहा। ये सब बोल रहा है कि भाई बस खत्म हो गया, अब नहीं खाएंगे। मैं नहीं खा रहा भाई। क्यों नहीं खा रहा भाई? तो यार हम लोग यहाँ पर बैठे हैं एंड यहाँ पर बनाता हूँ थोड़ा सिनेमैटिक एंड मिलता हूँ फिर आपसे बॉयस। हंसते तो प्यारो लगे, बोले तो मिठो लगे, हंसते तो प्यारो लगे, बिछोड़ो सोवे मारे आंगणे, बिछोड़ो सोवे मारे आंगणे। बिग थैंक यू फॉर बीइंग हियर, बहुत बहुत धन्यवाद।